मेरी बेटी भी मेहनत करेगी तो तभी मजा आएगा, ठीक है। जी. अच्छा बेटा, स्टेजेस ऑफ इवेल्युएशन में क्या है, अभी आपने कुछ नहीं लिखना। द मॉडर्न बैंकिंग इज नॉट द रिजल्ट ऑफ एन एक्सीडेंट, रादर इट इज इनिशिएटेड बिकॉज ऑफ द मैन इंक्रीजिंग डिमांड एंड नीड्स, ठीक है। द फॉलोइंग फोर parties are the sector of society played a vital role for the establishment of the bank. They are considered the inceptors of the bank due to their contribution in the development of the banking sectors. Acha likho beta, main likhwata hu ab ye. As beta likhwaun ji, sorry, as nahi, with increase in demand of monetary system hota hai beta money ka, cash ka system, with increase in demand of monetary system following four parties play important role for establishment of bank. These parties are called inceptors due to their massive contribution, massive badi, in development of banking system. Ab bete ye aapne na sirf is tarah inke naam yaad karne hai, reem ye niche jo beta gand bala likha hua hai wo yaad nahi karna. पहला किंग, दूसरा मर्चेंट, तीसरा मनी लेंडर्स, चौथा गोल्ड स्मिथ, ठीक हो गया। नेक्स्ट बेटा, द रोल ऑफ द किंग, बेटा आप पहले पार्ट पे आ जाओ, किंग, ठीक है। द रोल ऑफ द किंग हैज बीन, अभी लिखना नहीं है, मैं पढ़ने दो मुझे। द रोल ऑफ द किंग हैज बीन वाइटल इंट्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट ऑफ द बैंकिंग सेक्टर। द किंग फॉर्म rules and made the law regarding the lending and money for the purpose of business transaction. The law facilitated both lender and friend. Some of the kings named Huma Rabbi of Iraq, uske baad bache king Croesus of Turkey, king Romus of Egypt, king Ashoka of Indus Valley. Ab bete hum kya likhne lage hain, मैं अब ये मैं किंग वाला टॉपिक लिखवाने लगा हूं। किंग्स हैड ऑलवेज प्लेड इंपॉर्टेंट रोल इन डेवलपमेंट ऑफ बैंकिंग system. They forms rules and regulations for borrowers and lenders. Sir, फिर से? They form rules and regulations for borrowers and lenders. These rules facilitate them during dealing, यानी जब वो आपस में डील करते थे ना, उनको बेटा वो रूल्स हेल्प करते थे। Some of famous kings are Umar Rabi of Iraq, King Ashoka of Indus Valley, बस ये दो लिखने।
बाकियों को छोड़ दो। रीम बेटा मैं बहुत इजी करता जा रहा हूँ आपके लिए। जी बेटा हमारा दूसरा टॉपिक है मर्चेंट। तो बेटे इन द पास्ट 12th to 14th century द मर्चेंट वर कंसीडर एज अ वेरी रिच एंड द रिस्पेक्टेबल पीपल ड्यू टू द गुड रेप्यूट ऑफ डीलिंग इन मनी। ठीक है बेटे जो मर्चेंट आप लिखो टॉपिक मर्चेंट। From 12th to 14th century, the merchant, the merchants were very responsible people of society. ठीक हो गया बस इतना सा। अब बेटा नेक्स्ट लिखना है ट्रस्ट इन मर्चेंट्स। मर्चेंट्स हैज वर के नहीं बेटा मर्चेंट्स वर रिच। मर्चेंट वर रिच and trustworthy people of society and trustworthy people of society therefore general public started doing transaction with them, started doing transaction with them. चलो बेटा अच्छा बेटा ट्रांसफर ऑफ मर्चेंट्स। बेटे हुआ पता है क्या था 14th सेंचुरी में ना ये जो मर्चेंट्स थे ना ये इंग्लैंड चले गए थे जहाँ इन्होंने उन लोगों को ना ये अभी वैसे बता रहा हूँ आपको समझाने के लिए जहाँ इन्होंने बेटा वहाँ पे लोग जो थे ना उनको लोन देना शुरू कर दिया था और उसके अलावा जो वहाँ के किंग थे ना वो भी इनसे लोन ले लेते थे। ठीक है चलो अब मैं लिखवाता हूँ ट्रांसफर ऑफ मर्चेंट्स हेडिंग दे ली बेटा। नेक्स्ट रीम ये नोट्स आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं मैंने ये नोट्स आपसे बनवा के आपको भी देने हैं और बहुत सारे बच्चों को भी देने हैं तो बेटा इस मेहनत को जाने नहीं देना इसको आपने नीट करके मुझे नोट्स भेजने हैं। ठीक है ट्रांसफर ऑफ मर्चेंट्स बेटा इन 14th सेंचुरी मैनी मर्चेंट्स शिफ्टेड टू इंग्लैंड वेयर दे स्टार्टेड giving बल्कि giving की बजाय बेटा lending where they started lending money to general public and to king on interest basis on interest basis where they started lending money to general public and king on interest basis beginning of credit instruments next beta heading hai beginning of credit instruments With the expansion of business, एक मिनट ठहरो बेटा। The expansion of merchant began to give the written money, which put them in the position to withdraw the money from the agent or the friend of the merchant. Later, they returned the acknowledgement, which can be read in the bank book of exchange.
बेटे बिगिनिंग ऑफ क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट क्या था रीम? रीम बेटे मैं आपको पहले समझा दूं, बच्चे होता पता है क्या था? रीम बेटा मैं और आप हम क्लोज आपस में फैमिली मेंबर्स हैं, कोई किसी भी वजह से हम बाप बेटी हैं। बच्चे जो फादर और बेटी का जो रिश्ता होता है वो ट्रस्ट वर्दी होता है ना। अब मैं अगर एक चिट लिख के दे दूंगा कि रीम पुत्र इस बंदे को आपने 50,000 रुपीज़ दे देने हैं, तो आपने जब देखने हैं कि सर ने लिख के भेजे हैं तो बेटा आप उसी वक्त पैसे दे दोगे ना, इसको कहते हैं ट्रस्ट वर्दी। इसी तरह बेटे और अगर आप वहाँ से लिख के भेजोगे और मुझे भेजोगे तो मैं भी दे दूंगा, मुझे पता है कि बेटी ने भेजी है। अच्छा, अब इसी तरह बेटे क्या होना शुरू हो गया था, ये जो मर्चेंट्स थे ना ये एक दूसरे को ना एक चिट बना के नीचे साइन करके दे देते थे, चिट बना के ना पुत्र साइन करके दे देते थे। वो जब दूसरे मर्चेंट के पास ले जाता था तो उसे पता लगता था ये फलां मर्चेंट ने लिए, वो उसको क्या दे देता था? पेमेंट दे देता था। वो क्या दे देता था? पेमेंट दे। फिर सोचा बेटा कि चिट की बजाय हम चेक पे, हम इसकी जगह क्या बनाए? चेक बनाए। फिर उस चेक को क्या कहते थे बेटा? ये बैंक ड्राफ्ट कहते थे। या बेटा एक और चीज इन्होंने वहीं से उस चिट से निकाल ली, बिल्स ऑफ एक्सचेंज। क्या निकाल ली? बिल ऑफ एक्सचेंज। ठीक है बेटे, तो ये अब आपको मैं लिखवाता हूँ, लिखो जरा। विद द पैसेज ऑफ टाइम मर्चेंट्स बिगेन बुक लियो में merchants began to give written acknowledgement to journal public dream beta saath hi acha ji। बेटा मैं आपसे क्या बात कर रहा था? विद द पैसेज ऑफ टाइम मर्चेंट्स बिगेन टू गिव रिटन एक्नॉलेजमेंट टू जनरल पीपल विच पुट। रीम आवाज आ रही है बेटा? जी। Which put them in a position to draw money, which put them into the position to draw money from other agents, बल्कि from other agent की बजाय from other merchant लिखो। Which put them in a position to draw money from other merchants. These acknowledgement are so called credit instruments. These acknowledgements also called credit instruments. बट आगे आई ई लिख के ना, आई ई लिख के तो लिखो बैंक ड्राफ्ट एंड बिल ऑफ एक्सचेंज। क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट के आगे लिखो आई ई, फॉर इंस्टेंस जिसको बोलते हैं, बैंक ड्राफ्ट एंड बिल्स ऑफ एक्सचेंज। मनी लेंडर आगे बेटा, उसको सेठ भी कहा है। सेठ, सेठ नहीं होते जी, सेठ साहब जो बड़े बड़े होते थे बेटा। मनी लेंडर्स आर सेठ आर द रिच पीपल हु स्टार्टेड टू लेंड द मनी देयर सरप्लस मनी टू द नीडी पीपल ऑन इंटरेस्ट। मनी लेंडर वर यूज टू कॉल्ड सेठ ड्यूरिंग द रीजन ड्यूरिंग द रीजन ऑफ रीजन ऑफ मुगल्स। अच्छा बेटे, अब आपने ना इसको जरा आसान करके लिखना है। ठहरो मैं एक मिनट। Let's go.
बेटा इसको आसान करके लिखते हैं, ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ मुगल्स, ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ मुगल्स सेठ वर रिच पीपल who started to lend money या excess money, जो बेटा उनकी ज्यादा जरूरत से ज्यादा होती थी ना, excess money to people on interest basis. अब बेटा इसमें आप देखो एक्सपेंशन ऑफ बिजनेस, ठीक है, इन द बिगिनिंग दे प्रोवाइड द लैंडिंग फैसिलिटी फ्रॉम देयर ओन सोर्स बट एक्सपेंशन इन द बिजनेस दे स्टार्टेड टू बोरो फ्रॉम द लैंडिंग पर्पस इज मीन दे बिगेन टू बोरो फ्रॉम द पीपल विच सरप्लस मनी एंड लैंड देयर मनी टू द नीडी पीपल दे बोरो मनी एट द लो रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड लैंड द हायर द डिफरेंस ऑफ द वाज देयर प्रॉफिट. ठीक है बेटे, एट द स्टार्ट सेठ एट द स्टार्ट सेठ लैंडेड मनी फ्रॉम own resources but later on they started to borrow money from different people and given to needy people. मैं दोबारा बताऊं बेटा, लिख लिए एट, आज के आगे लिखो बेटा एट हाई रेट, इसी के साथ लिखो एट हाई रेट, आगे फुल स्टॉप, एट हाई रेट. Their profit is difference of low and high interest rate. बेटे वो एक बंदे से low rate पे लेते थे ना ऋण, आगे high rate पे वो दे देते थे कर्जा, उससे क्या होता था वो profit कमाते थे, उससे वो क्या कमाते थे, profit कमाते थे. Advance from the lender business. ठीक है बेटा, advance from form होती है ना, form, from नहीं बेटा, form, advanced form of lender businesses. बेटा सिंपल आपने सिर्फ लिख देना है, मॉडर्न बैंक्स इज द एडवांस फॉर्म ऑफ लेंडर बिजनेस, बस एक लाइन लिख देनी, मॉडर्न बैंक इज द एडवांस्ड फॉर्म ऑफ लेंडर बिजनेस. नेक्स्ट बेटा फोर्थ पॉइंट लिखो, गोल्डस्मिथ्स, बेटे गोल्डस्मिथ
Due to confidence in their integrity and solvency of the gold mill, people consider them as honest and trustworthy. They are the people who penetrated the banking system started by the merchants. अच्छा जी, गोल्ड स्मिथ सारदा, बेटा लिखना है अब, गोल्ड स्मिथ सारदा ऑनेस्ट एंड ट्रस्ट वर्दी पीपल ऑफ सोसाइटी दे न्यूट्रेटेड की जगह कुछ और लगवाता हूँ जो आसान हो. They help to but they help to encourage system started by merchants. ठीक है बेटे. Next, safe custody. Goldsmith had iron safes, locker and boxes where they keep precious things of people where they keep the precious thing of people for safe custody. Beginning of check. After some time, goldsmith started given written permissions to depositors which gives the starting point for initiation of checks. यानी यहां से बेटा चेक की बुनियाद बनी. जी. Expansion in business. When the goldsmith found the most of the money deposited was lying idle, and the people not habit of drawing the deposit. On the other hand, they being constantly requested for the loan against good securities on interest basis, they thought it is profitable to lend and prove the fruitful for the goldsmith later. Instead of charging interest from depositor, they began to give the interest on deposit with them. ठीक हो गया. अच्छा बेटे, इसमें ये कहता है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम
गोल्डस्मिथ रियलाइज्ड दैट इट इज ना ना borrowing and lending is a fruitful business so instead of charging interest from depositor they begin to give interest on money deposited with them by depositor. ठीक हो गया बच्चे? ड्रीम इसके हैंडआउट्स आपने बेटा मुझे लाजमी बना के भेज दिए. ड्रीम सिर्फ दो मिनट वेट करो बेटा, हम स्टार्ट करते हैं. मैं अकाउंटिंग करूँ.